वो कहते हैं ना कि हर एक चीज़ को बयां नहीं किया जा सकता है शब्दों में, तो बस ऐसा ही है कुछ मेरा देश इंडिया, जिसके बारे में जितना भी बोलो कम है। हमारा देश भारत बहुत ही ज़्यादा रीति रिवाज, संस्कारों और त्योहारों से घिरा हुआ है, जिसमें तरह तरह के त्यौहार होते हैं और तरह तरह के रीति रिवाज होते हैं। और हमारे इंडिया में मोस्टली हर त्यौहार में हम खाना बनाते हैं। सबसे पहले हम अपने भगवान जी का भोग लगाते हैं और उसके बाद उसे सर्व करते हैं विद द लव टू अवर गेस्ट और अवर फैमिली मेम्बर। तो वन ऑफ द रेसिपी हम उसमें शेयर कर रहे हैं जो बिना प्याज लहसुन के, क्योंकि हमारे भगवान का भोग बहुत सी फैमिली में, स्पेशली इन द ब्राह्मण फैमिली, बिना प्याज लहसुन के ही लगाया जाता है। तो वन ऑफ द रेसिपी विच आई एम शेयरिंग, नो ऑनियन नो गार्लिक। इस तरीके से रेसिपी बनाओगे अमेजिंग स्वाद आएगा। और हाँ, कमेंट सेक्शन में हैप्पी रिपब्लिक डे लिखना ना भूलना। सो हैप्पी रिपब्लिक डे एवरीवन।